बहुत तेज। माशाल्लाह यार भाई ने काम बड़ा अच्छा किया, फुल मुतमईन हूँ। वो भी जाता हूँ तजर्बा करता हूँ। आप रात मशवरा दें, आप कौन सा ग्रीनलैंड वाला। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक विद अनदर व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक है। आज एक दिन बाद मेरा व्लॉग आ रहा है क्योंकि ऑफिस में टाइम काफ़ी बिजी गुजरा है। ऑफिस ऑफ हो गया हुआ है। मैं निकलने लगा था तो मैंने कहा ऊपर जाके मौसम का थोड़ा नज़ारा करते हैं क्योंकि ऊपर बड़ी ग्रीनरी लगती है। बाइक मैंने बाहर निकाली तो मुझे अचानक याद आया, ये मेरी बाइक खड़ी हुई है भाई। आज गाड़ी के टायर भी चेंज करवाने हैं। मैंने भाई और जैन को बुलाया कि आप गाड़ी ले आओ। भाई वो मेरे कज़न हैं, वो अभी पहुँच आए, मुझे उनकी कॉल आई है। तो मैं कहा यार चलो ये मौसम का नज़ारा करके मैं पहुँच जाता हूँ उनके पास। मैं पहले गया था सुबह टाइम रेट पूछने के लिए, माशाल्लाह रेट बहुत आई है। चाइना का 12-13 हज़ार का मिल रहा है। अब समझ नहीं आ रही लेना कौन सा है। चल ठीक है मैं चलता हूँ। ठीक है, जैन मेरा वेट कर रहा है यार। निकलते हैं यार जल्दी से जाके टाइम चलवाएं। ये दूर से मुझे इशारा किया जा रहा है। क्या कर रहा है? वाइपर चेंज करा रहा हूँ और सुराख खुलवा रहा हूँ। एक सुराख बंद था शावर का। कहाँ से बंद है? ये वाला। हाँ। इधर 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 ये जैन अटलस योकोहामा। साथ साथ प्राइस तो पता चले ना फिर है कि 13,500 अच्छा ए 45-80 नंबर ए छड़ दो इधर आयो योकोहामा। योकोहामा मिलेगा 16,800 रुपये। वो भाई मिलेगा 12,500 चाइना। ओ नहीं यार मशवरा माना तो जरा टायर किसी ने जोड़ दिया। ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੁਝ ਪਹਿਲੇ ਘਟ ਗਿਆ ਸੀ। 13,000 कहते ना यार नहीं 12,500 ज़्यादा 12,500। ये बहुत सस्ता टायर है योकोहामा का। 16-17 हज़ार का कह रहे हैं और ये 12 हज़ार का। रेटिंग इतने सस्ते हैं हमें कुछ समझ ही नहीं आ रहा। हम कह रहे हैं कोई महंगा हो 15-20 हज़ार वाला, ये मैं 12 हज़ार वाला दिखा सकते हैं, वो भी नहीं ले सकते। 15,000 का बनता है, 55 दे दे, पुराने का ज़्यादा माइनस करेंगे। कितने 55 ₹250 ये है चाइना ग्रीनलैंड कमानी पड़ता और ये है मैक्सिस थाईलैंड। अब ये इसकी गुड्डी जहन को ये पसंद आ रहा है पर्सनली। टायर ये भी माठा नहीं है, अच्छा है। थोड़ा सा कर दे मुझे, आप पे यकीन है। थोड़ा सा आप हमारा बिल्कुल ऐसा निकल के रहेंगे। थोड़ा हमने आना तो डील लॉक हो रहा है। करे बिस्मिल्लाह करे। मैं भी ये कह रहा हूँ कि करें 2023 का टायर है। कौन ये वाला? हाँ जी ये 23 का है। हाँ जी वो भी शायद 23 का ही होगा, लेकिन उसकी बैटरी लगा ले वो थोड़ा सा बाकी ये ये है ज़्यादा सोचता है। आप रात मशवरा दें, आप कौन सा है? ये लगा रहे ग्रीनलैंड ग्रीनलैंड वाला। तो ये आप मुझे बताएं कितने का करेंगे? 12,000। थोड़ा सा कर दे। पैसे पुराने कितने के होंगे? एक के भाई ओरिजिनल लगे 7 लाख के आए, नहीं बाद में लगवाए आपने। दो और है पहले बता। टोटल कितने किलोमीटर चले होंगे? 35-40 होंगे। पता ना फिर अब उसको सीधे निकाल। मैं यही चीज़ मैं आपको बात जनवन कर रहा हूँ। अगर फाइनल हमें ये 45 में देता है, टायर इसके जो हमारे वो जो दूसरे टायर हैं उसको इसमें 45 में से लेस करेंगे। नहीं वो कहता लेस करके वो लेंगे 45। वो इस तरह टोटल नहीं मानेगा। 45 मैं के। अगर मेरे हिसाब से देखें ना तो ये हमें बड़े अच्छा प्राइस दे के गया है। विद वो टायर ले के भी बड़ी अच्छी प्राइस। मैं इस चीज़ में बाकी आप देख लें जैसे आप कहते हैं दोनों कर लें। ये जो हेयर बैंड वाली मास्टरी कुत्ती है ना, ये हमेशा महंगी चीज़ की तरफ जाती है। हमारा बजट इसका है 45, कहता है ये लेने हैं 52 में। अब ये हमने फाइनल किए हैं। नहीं
अब ये फिर बहस कर रहा है। बिस्मिल्लाह करने वाली कोशिश की है, कोई आपसे बात नहीं। मैंने आपको फिटिंग, बैलेंसिंग, मेरी पाइप और वो भी अपने ना गाड़ी लगा। ये बड़ा मनूस है उस्ताद जी, अभी ये रिमो को पड़ गया। अपने का टायर 12 आएगा, ये 13। ये आप देखें यहाँ से हम कौन से रिम लें। हम ये रिम पसंद कर रहे हैं, ये फर्स्ट लेन ऑल्टो की ऊपर वाली। ओ ये वाला, ये सूट करता है, ये हम ले सकते हैं। कोई ये सूट करता है पैसों के लिहाज से। पैसों के लिहाज से भी ये सूट कर रहा है दैन। ये भी लगवाएं। ओए वो ऑल्टो खुल गई है बाहर। अब ये टायर वही डलवाए हैं, 52 के फाइनल किए है। तरताली भाई, हाँ जी, ठीक है। तय की 43 हफ्ता, हाँ जी, 2000 भाई। अच्छा मुझे लगा ज़्यादा गर्म है। एक और स्टार्ट टूट गया जैसे पहले टूटा था। हाँ जी, ये एक टूटा था लास्ट टाइम मेरे गांव। मौका आ गया, ये है जो ख़राब हुआ था जब बच्चों को लेने गया था, पता है ना, व्लॉग बनाई थी, वो ये ख़राब हुआ था, अब वो हो गया। ये अब खुल रहा है, इसका होना है कैम्बर का काम। हमने इसकी कैम्बर नहीं करवाई थी, कैम्बर होती है जो गाड़ी टायर खाती है। अब ये खुल के इंशाल्लाह ये भी हो जाएगा। जेन्युइन नट उतार के ये लगेगा, कोई एडजस्टमेंट होगी, पता नहीं कैसे होगी। 1 2 3 4 ये शाख, ये नीचे से है, ये सारा शाख खुलेगा, ये जाएगा खरादी के पास। खरादी के पास जाके जहाँ पे नट बोल्ट लगना होगा वहाँ पे वो सारी एडजस्टमेंट कर देंगे, फिर वापस आके यहाँ पे एडजस्ट हो जाएगा। ये होगी कर ले चल पागल और यूट्यूब पे नाम क्या है आपका यूट्यूब पे? हाशमी व्लॉग्स। ये लो, आपके बना लो। अरे ठीक है। ये दोनों भाई साहब चिल हो गए बैठे हैं, वीडियो की सारी मेहनत मैं कर रहा हूँ। जब चल जाएगी ना बेटा, जब चल जाएगी ना इंशाल्लाह, तब ये आएगा इंशाल्लाह। गाड़ी के शाख जा रहे हैं, वो भाई लेके जा रहा है, ये भाई जा रहा है सिग्नल पे, इधर बरकत मार्केट वाला सिग्नल पास ही है। ये अब खड़े हुए हैं फैसल टाउन में, खान ब्रदर्स के भी आगे है फैसल हॉस्पिटल, तो आगे इसके पास ही है बरकत मार्केट वाला सिग्नल। ये भाई अब उधर जाएंगे क्योंकि ये लगा के है, कहता है टायरों के पैसे अभी निकाल ले मैंने। शुक्र करो आपकी जगह पे भी मैं जा रहा हूँ। नहीं तेरा ही है बेटा, तू ही जाता है। अल्लाह अल्लाह, मुझे बताया बेटा ऐसे करते हैं। क्या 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 दोबारा कर। बेटा ऐसे करते हाँ ये देखे, एक्सपर्ट बंदा जो होता है ना वो ऐसे ही होता है। अब ये शाख निकल गए हैं, जब तक शाख नहीं आएंगे, टायर फिट नहीं होंगे, पीछे वाले टायर फिट हो जाएंगे, तो एक काम क्यों ना करें वेट करने की जगह हैं, बैंक चले भाई, आ जाओ। तो नहीं समझ आ रही की फ़र्क लगेगा फिर। अच्छा शाख दे अब ये फिट हो जाएंगे तो इंशाल्लाह इसका कैमर का मसला भी हल।
अब यहाँ से एडजस्टमेंट होगी। अभी देखिए ये लग गया ना, हाँ। रोज करो इसको बाहर निकालना है ना। अब ये कैसे पता चलेगा आपको कैसे पता चलेगा? आप बाहर आई, यहाँ से ऐसे करेंगे तो अंदर। सही है। अगर बाहर लेके आनी है, अब आप ये खुद टायर लगा के सेट करेंगे? ये टायर लगा के जरा सेट करेंगे। अच्छा, लेवल के साथ, लेवल होता है हमारा। ठीक है। ये और सेटिंग होनी, एडजस्टमेंट होनी। ये मैं लगता है अंदर दिया करो। खैर से ये अब आ रही है अलाइनमेंट होने के लिए, और जो इसकी व्हील कैमर का काम करवाया था उसकी एडजस्टमेंट होने के लिए आ रही है। बराबर है उस्ताद जी लेवल? और है की हिसाब है, अंदर है बाहर है? लेवल है जनाब, बाहर है। ये बंदा नीचे चला गया, ये बंदा नीचे चला गया। ठीक है, बंदा नहीं भाई, भरा है यार साडा। नहीं यार भरा तुसी नो टेंशन। ये हो रही है उसकी एडजस्टमेंट, जो कैमर का काम हुआ था, टायर थोड़ा सा बाहर था, अभी लेवल पे चेक किया है, अभी एडजस्ट करके फिर चेक करेगा। चेक करो, होल्डर बल्ब लगा हुआ है बोतल पे। हाँ, देसी जुगाड़। गाड़ी के अंदर तो मैं काफ़ी दफ़ा बैठा हूँ, लेकिन उसके नीचे कभी नहीं गया। आज मैं वो भी जाता हूँ, तजर्बा करता हूँ। जैन ओए नीचे जा रहे हो? हाँ, ओ खैर नीचे पानी है। ओ खैर और ये मैं नीचे आया तो मुझे पानी मिला। ओ खैर। और भाई क्या कह रहा है? और भाई कह रहे हैं जो गाड़ी का काम कर रहे हैं, कहते हैं मैं नीचे आया तो मुझे पानी मिला। जा ये तारे जा रही हैं, ये मुझे लगता है गैस की है, ये सिलेंसर हो गया गाड़ी का, ये हो गया, ये हो गया। ये मैंने कभी नहीं था आना यहाँ पे नीचे, सिर्फ और सिर्फ मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए आया हूँ। चलो जाके इलाज कराओ, ताकि नीचे का माहौल देख के मैं आपको बता सकूँ कैसा लगता है। और मेरा भी दिल कर रहा है मैं भी काम सीख लूँ भाई के साथ। भाई सिखा दो। जी जी हाँ, छेती गड्डी बना, मिनट बाद जाना है। उच्ची बोल। मिनट का बना, छेती गड्डी बना जाना है। तू पुत्र मोटरसाइकिल जा। शक्ल तेरी चपेड़ा खान वाली है, देख। समझाओ यार दोस्त। ओके, कस्टमर है, सॉरी सर, दफा हो जाए। कस्टमर तो आपको पता है भगवान का रूप होता है, इंडिया वाले। मतलब ये भगवान है इंडिया का? भगवान है? पानी नहीं आया अभी में, वो इंडिया वाले तो कहते हैं भगवान का रूप होता है। काम कराने के लिए कस्टमर से मिले ये थले आ या ना भी पागल तो नहीं। माशाल्लाह गाड़ी का काम टना टन ओके हो गया। अब जैन जा रहा है ट्राई लेने। शुक्र है भाई साहब ट्राई लेके आ गए। ओके टना टन। उस्ताद जी अपना नाम दसो पहले। जुहेब नाम है। माशाल्लाह यार भाई ने काम बड़ा अच्छा किया। फुल मुतमिन हूँ, फुल मैं मुतमिन हो गया हूँ भाई के काम से। फैसल टाउन के भी खान ब्रदर्स पे भाई हैं जुहेब भाई। अगर किसी ने काम कराना हो तो इनके पास है। अब आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें तो मोबाइल निकाले अपना और मोबाइल कटो ले के आओ। हेलो ऐसा ओए एक सब्सक्राइबर बढ़ गया। और बेल आई 3 की घंटी में जा रहे हैं। ऐसा रही है वीडियो रे वे जेडी अपनी होई है ना ए मैं सुबह पावांगा। बस ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਲਿਸਟ 'ਚ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਲੱਗੋ। कल मेरा से कराऊं ਉਹਦੇ ਵੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ। ठीक है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया आपका जी। माशाल्लाह से गाड़ी का सारा काम किया हो और भाई ने बड़ा अच्छा काम किया है। मुझे फुल तसल्ली है और जैन कह रहा है कि मैं अब जाता हूँ बाइक पे, आप जाएँ गाड़ी पे। हाय हाय माशाल्लाह अब तो गाड़ी ऐसे टना टन बिल्कुल मज़ा आ रहा है जैसे मतलब न्यू चीज़ चला रहा हूँ दोबारा से। खुश हो गए। मेरा तो इससे थोड़ा अरसा हो गया था, दिल उठा हुआ था क्योंकि सही चल नहीं थी रही। ये नहीं था पता कि अपनी कोताही की वजह से, टायरों की वजह से बेचारी तंग कर रही है।
तो चलें यहाँ पे हम करते हैं अपने व्लॉग का द एंड, और इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट व्लॉग में मिलेंगे आपसे। इस टाइम हम बहुत थक गए हैं शदीद किस्म का। मैं सुबह 8:15 का घर से निकला हुआ हूँ और अब जाके घर सुकून मारूंगा। अल्लाह हाफिज़।